सो फ्रेंड्स, फाइनली मैं पठानपाट वाटरफॉल के पास पहुंच चुका हूं और यहां से करीब आधा किलोमीटर दूर होगा। यहां पे एक खूबसूरत सा मुझे स्कल्पचर दिखा है, एक आर्ट दिखा है, मैं आपको दिखाऊंगा और साइन बोर्ड दिखाऊंगा। और कुद्रकुट वाटरफॉल से हार्डली 3 किलोमीटर डिस्टेंस पड़ता है इसका। तो आइए देखते हैं कैसा है पठानपाट वाटरफॉल। देखिए गाइस, ये है साइन बोर्ड पठानपाट वाटरफॉल और कुद्रकुट वाटरफॉल यहाँ से 3 किलोमीटर दूर है, जो मैं अभी देख के आया। और मेरे सामने एक खूबसूरत सा पक्षी का एक डिज़ाइन बनाया गया है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और हम यहाँ से फिर आगे बढ़ेंगे वाटरफॉल की तरफ, पठानपाट वाटरफॉल की तरफ। तो आइए चलते हैं और आगे बढ़ते हैं पठानपाट वाटरफॉल तक। तो गैस, फाइनली मैं वाटरफॉल के पास आ चुका हूँ और ये वेस्टर्न उड़ीसा का काफ़ी बड़ा पिकनिक स्पॉट है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट किया हुआ है और यहाँ पे साफ़ सफाई का भी ध्यान रखा गया है। और मेरे पीछे आप देख सकते हैं कैसे खूबसूरत इसको डेवलप किया हुआ है गवर्नमेंट ने। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा पिकनिक करने आते हैं लोग, बहुत ही बड़ा पिकनिक स्पॉट है वेस्टर्न उड़ीसा का। और वाटरफॉल भी बहुत बड़ा है, वेस्टर्न उड़ीसा का सबसे बड़ा वाटरफॉल है पठानपाट वाटरफॉल। तो आइए चलते हैं और आगे बढ़ते हैं वाटरफॉल की तरफ। हालांकि आज वीकेंड है तो थोड़ा बहुत भीड़ भी है यहाँ पे, लेकिन कल संडे होगा और काफ़ी ज़्यादा भीड़ होगा। लकीली मैं आज सैटरडे के दिन आया हूँ तो भीड़ कम है। तो आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पठानपाट वाटरफॉल। गैस, काफ़ी खूबसूरत और पीसफुल जगह है और साफ़ सफाई का अच्छा ध्यान रखा गया है यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है वेलकम टू पठानपाट वाटरफॉल, द ब्यूटी ऑफ देवगढ़। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूँ मुझे एक मंदिर दिखाई दे रहा है और दूर से वाटरफॉल भी थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है। मैं आपको जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए गैस, ये वाटरफॉल का टॉप है, थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है। हम नज़दीक जाएंगे तो अच्छे से दिखाई देगा। तो आइए चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। गैस, ये देख सकते हैं एक छोटा सा मंदिर, दुर्गा माँ का मंदिर है। और मैं पहाड़ के ऊपर चढ़ाई कर रहा हूँ वाटरफॉल की तरफ। यहाँ से गैस आप नीचे का व्यू देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो गैस, पेश है आपके सामने पठानपाट वाटरफॉल देवगढ़।
सो गाइस, आपको प्रधान पाट वाटरफॉल कैसा लगा? उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको प्रधान पाट वाटरफॉल कैसा लगा। और वाटरफॉल के पास काफ़ी ज़्यादा भीड़ था, इसीलिए अच्छे शॉट्स नहीं ले पाया। फिर भी आपके लिए जितना हो सका मैं अच्छा शॉट्स लेने की कोशिश किया हूँ। और इसके बाद हम घर की तरफ निकलेंगे। और काफ़ी अच्छा जगह है, पिकनिक करने के लिए बेस्ट है। और सारी सुविधाएं दी गई हैं गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पिकनिक करने के लिए। और छोटा सा मंदिर भी है, आप मंदिर भी दर्शन कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिले और अच्छा मैं ब्लॉग बना पाऊँ और नई नई जगह आपको दिखा पाऊँ। इसी उम्मीद में फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, अलविदा, जय श्री राम।